सो थिंग्स आई हैवंट ट्राई की सीरीज में आपका स्वागत है एंड दिस इज वन थिंग विच आई एम गोना ट्राई एंड ये इतनी ज़्यादा ब्यूटीफुल लगी मुझे। आप इसकी एक बार है ना अंदर से वो देखो, ये नॉर्मल बिस्किट्स लग रहे हैं ना आपको। ओ माई गॉड, दिस इज सो प्रिटी। लेट्स हैव अ बाइट एंड जज इट। बट ये इतने ज़्यादा प्रिटी हैं, आई नीड टू शो दिस। टेस्ट में भी काफ़ी अच्छे हैं एंड प्राइस वाइज भी ये कुछ ऐसे 25-25 रुपए के हैं। आई रियली लव दिस, मुझे अच्छे लगे। बाकी आप लोग भी ट्राई कर सकते हो। एक बार खिलाना, एक दिन